बिस्मिल्लाह करम बुजुर्गो तको नो बिस्मिल्लाह करम किस तरह खामोशी होगी असुरी चा तरह खामोशी होनी सी अस निके निके होने से जिला पुजने होने से हूं इधरू मोबाइल ऑन होना इधरू पखा ऑन होना इधरू टीवी आनी इधरू गड्डियां ने हार्न बजने होने तो इस दौर साउंड जरूरी हो गया तेरे मुर्शद अकीदत नाल मरीद जाना तकड़ी सदा करना आवाज की के जो डालियो की मंद जनाब ने चारों तरफों केड़ी अकीदत केड़ी हुब केड़ी तमन्ना केड़ी आरज़ू केड़ा प्यार केड़ी इश्क केड़ा मोहब्बत लेके दीवाने तेरे मुर्शिद ता जाने आख्या अकीदत मंद जनाब ने चारों तरफों ओ फैज लेने पंडारियों आए बाबा क्या बाबा तेरे दर तहकीकत मंद आ गया गुनाहगार हाजिर हो गया केड़ी गल चाहना छट्टा मार वलायत ने पैर विचों इो साईं सवाल नित पाए बाबा अकीदत मान जिस टाइम आ जाना बड़ी खूबसूरत एक सदा साईं वीरान सरकार नी केड़ी दरे मुर्शद दे मरीद केड़ी गल आखना के आगे मजीद थोड़ी और खामोशी कर सो मजीद मजा आसी क्या बात है हाज़िर जनाब दी विच खिदमत केड़ी गल है के हाज़िर जनाब दी विच खिदमत मैं बेअदब की तरफों अदाब हो जाए सारे सब हो जाए
फकीर दी नजर पै गई जिथे फकीर दी नजर पै गई सो रब दी कुलों सवार गई हेलो बिस्मिल्लाह खालिद तू है खालिद की तू चंगा होया बिस्मिल्लाह करना सारा बसा तवज्जो रखो अगर आज खिजर गल मिकी सुनाई सी वो कली बराबर आएगी उत्थे चंगा होया महबूब दी पाक हस्ती दा मेरी हस्ती दी मस्ती नू मार गई हस्ती ने अंदर जेड़ी मस्ती सी फकीर नी नजर पई मेहरबान नी निगाह ने वो मस्ती खत्म कर दी थी वो तकब्बर वो गरूर इसने अंदर जड़ा भरिया था वो खत्म कर दिता भाई किस तरह चंगा महबूब दी पाक हस्ती ते मेरी हस्ती दी मस्ती नू मार गई आख्या दुनिया वाले एक गल याद रखिया वो गल केड़ी लागे प्यार दी यार दे नाल बाजी जित्ती ओ समझो जेड़ी हार गई है जित्ती ओ समझो जेड़ी हार गई है हाथ मुर्शिद ने हाथ भी जिस वेला चाहिए दिता फिर उसकी मर्जी ने मुताबिक तुरसे अपने आपा की मारते से फिर गल बन सी लेकिन हर का सरकार रहने के उस आँखों सच्चे दीवानिया रब दी सोए ए मैनू नजरे फकीर दी तार गई है दोस्तों दूसरा